He's on fire. Fantastic performance. Oh, what a leap. Takes a superb catch. What a win. That's done it. The whole team running over to celebrate. Good afternoon, everyone, and welcome to our coverage for this one-day international match between India and Pakistan. I'm Michael Slater, and next to me in the commentary position is Mel Jones. G'day, Slats. Whenever these two sides meet, it's always a close encounter. The weather conditions are perfect for cricket. Absolutely no threat of rain. Hard to say what the captains will do here. Have to agree with you there, Mel. This should be a good one. Heading down to the middle now for the toss. The home captain wins the toss and will have a bowl. Perfect technique and placement. Yep. Great delivery to find the edge. Draws the edge. Yeah. Big appeal there. He's a key player in this batting lineup, but he's out first ball. That's a big wicket. That was there to be hit, and it was pummeled. Edged. What a ball. Big appeal. Was there a noise? That's edged, and he's off the mark. What a
finds the edge. Big shout, but was there anything to shout about? This is an important wicket and out cheaply. And the departing batsman for the batting team caught behind for four. Ahmed is the new man at the non-strikers end. One bounce, four runs. That's four. Superb shot. Yes. Yep. Catch. Great delivery to find the edge. He's laid the groundwork now. Solid start. Yep. Catch! Super shot that. The batsman have put on 50 here. Good effort. Yeah! Got him. The wicketkeeper takes that catch safely. What a ball. Loud shout. Yeah. This change to the bowling lineup having near instant effect. Great bowling and great captaincy. Yes. Good effort. Yep. That goes for four. Good shot. Get a key wicket here.
batsman caught out for two. The batting team are now on 99 for six. The right hander is coming into bat at number eight. Good catch. The player departing the field caught behind for 19. The right-handed batsman is coming in at number 9. Delivery finds the edge. Yeah. They're asking the question. That's an important wicket. That's racing to the fence. Overstepping the mark, no ball called. Nice shot, four runs. Yep. Wonderful hook shot, and it's headed straight for the fence. That's four. That's right from the middle of the bat. Yeah! A very good wicket here. They were looking settled, and I was certain they were on track for a big score. Afridi is the new batter at the non-strikers end. Yep. Yes. Got it. Seeing the ball well out there. Some solid shot. Yep. Overstepping the mark, no ball called. He's laid the groundwork now. Solid start. Yes, catch. That goes for four. Good shot. Nicely played. Yep. That's four. Superb shot. Yep. Great shot. Too much trouble, so the pressure is well and truly on the bowlers. The left-arm pace bowler is coming on to bowl from the southern end. Yep.
Good work in the field there. Yep. That's what the crowd have come to see. Nicely played. Great shot. Yep. That's ball all the way. Up for the two in the middle here. Good partnership forming. Yep. Won't need to run there. Racing away. Got that one away nicely. That's right out of the middle of the bat. Perfect placement. Lovely shot. I could watch that on replay all day. Textbook. This has been a good inning so far. Big shout, but was there anything to shout about? That's an important wicket there. They really needed to stop that partnership. A very helpful knock and an equally helpful wicket. Yeah, yeah. That goes for four. Good shot. Like a flash and smash. Yep. This has been a good inning so far. And that gets to the boundary. Maybe a nick. Yeah. And
important scalp there. They were batting really well and looked destined for a lot of runs. A fine knock comes to an end. Superb batting. Shot, 4 runs. Yeah. He's beaten all ends up by that. Perfect technique and placement. Yes. Oh, good shot. Shot. Yes. Nice shot. It's gone for 6. And there's air on this. Yeah. Quick to react to that and takes it. The new batsman will be down at the non-striker's end. Precision, just a great shot. One, great timing. Hey everyone, मेरा नाम है अभिनीत, आप देख रहे हैं गेमिंग विद ARK और हमने ये मैच जीता है 6 विकेटों से। सबसे पहले तो इस मैच को खोलते हैं। ये मैच बहुत वन साइडेड था। मैं लास्ट मैच में ही बात कर रहा था कि मैचेस हमारे बहुत अच्छे चल रहे हैं, कोई भी मैच वन साइडेड नहीं जा रहा है, बट ये मैच सीरियसली वन साइडेड गया, जिसकी मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। फ्रैंकली बताऊं, इंडिया पाकिस्तान का मैच था यार, तो उम्मीद तो नहीं थी कि ये वन साइडेड जाएगा, बट ये गया। मैं कुछ नहीं कर सकता उसमें।
कहीं ना कहीं आई थिंक हमने दो तीन चीज़ों में फ़र्क डाला इस बार, उससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा और उसी के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। अगर हम देखें बॉलिंग की तरफ अपनी, तो हार्दिक पांड्या को जैसे ही एज लगना शुरू हुए दूसरे ओवर में, मैंने हार्दिक को हटा के केदार जाधव लगा दिए वहाँ से, तो वो एक बहुत बड़ा फ़र्क था। ओपनिंग विकेट्स हमें न्यूजीलैंड के अगेंस्ट भी मिली थी, इस मैच में भी मिली, लेकिन उसके बाद हार्दिक पांड्या ने काफ़ी रन खाए थे, तो केदार जाधव ने वो जो रन संभाल लिए वो एक मेरे हिसाब से सबसे बड़ा डिफरेंस था। दूसरा फ़र्क था, न्यूजीलैंड के साथ जब मैं खेल रहा था तो शुरू में मैंने अपनी नॉर्मल बॉलिंग करा रहा था, धीरे धीरे मुझे समझ आने लगी कि जो चीज़ एआई कर रहा है वही मुझे करनी है, वो है आउटसाइड ऑफ स्टंप बॉलिंग करनी है, ऑलमोस्ट फील्डर्स आउटसाइड ऑफ स्टंप रख के, मतलब ऑफ साइड पर फील्डर रख के आउटसाइड ऑफ स्टंप बॉलिंग कराऊंगा तो यहाँ पे कुछ फ़ायदा होगा, एलबी वगैरह के चक्कर में ना पड़ूँ, विकेट टू विकेट ना जाऊँ। इस मैच में ये हमारा प्लान पहले से ही रेडी था कि हमें आउटसाइड ऑफ स्टंप ही रहना है, इसीलिए पहले ओवर से ही हमारी बॉलिंग कंपैरिजन में बहुत अच्छी रही। उनकी बैटिंग की बात की जाए तो सही बताऊं यार, मैंने पहले भी ये बात बोली थी कि न्यूजीलैंड, पाकिस्तान और भी कुछ टीमें हैं जिनका मुझे लगता है अभी भी प्लेयर्स प्रॉपरली नहीं बने हैं। माइट बी ये भी एक रीज़न हो कि ये मैच इतना बढ़िया, मतलब वन साइडेड गया, बढ़िया नहीं कह रहा मैं, वन साइडेड गया, वो भी एक रीज़न हो सकता है। चलिए उसको साइड पर रखते हैं। हमारी तरफ से बॉलिंग आज बहुत अच्छी, खास करके जडेजा ने आज बहुत अच्छी बॉलिंग कराई, उनको टर्न मिल रहा था, बाउंस मिल रहा था, जो चाहिए था वो मिल रहा था। और अर्ली विकेट्स खोने के बाद ऑब्वियसली जो बैट्समैन थे वो भी स्लो खेल रहे थे, कोई बहुत तेज नहीं खेले सिवाय मोहम्मद आमिर के, वो भी एंड में वही बात हुई कि पेसर्स आ गए और एजेस लगना शुरू हो गए, वही कहानी दोबारा चल पड़ी थी। तो अगर बैटिंग, इस बार मैं अपनी बैटिंग से खुश हुआ हूँ, अभी तक हमने जितने भी मैचेस खेले इवन करियर मोड की भी बात कर लूँ मैं, तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम हुआ था कि बैटिंग हमारी बहुत अच्छी थी। शुरू से ही एक चीज़ दिमाग में रखी थी कि भैया विकेट्स नहीं गिरानी है, विकेट्स नहीं गिरानी है। शायद हमने एंड में ज़रूर रविंद्र जडेजा से थोड़ी सी बॉलें उड़वाई होगी, मैंने हवा में तो खेलने की कोशिश ही नहीं की इस मैच में, ज़रूरत भी नहीं थी, कोशिश भी नहीं की, और वही कहानी हुई। रोहित शिखर बहुत अच्छी स्टार्ट ली, कोहली का विकेट गिर गया, वो थोड़ी सी बॉल मुझे शायद बैकफुट पे नहीं खेलनी चाहिए थी, वो मेरी गलती थी। जडेजा से एंड में हम थोड़ी सी हिटिंग कराने लग पड़े थे वैसे ही, क्योंकि मैच ऑलमोस्ट हम तब तक जीत ही चुके थे, इसलिए मैं जडेजा को ऊपर लाया था थोड़ी सी बॉलें उड़ाने के लिए, और उन्होंने वो काम किया भी वहाँ पे। तो बढ़िया मैच था यार, जीत गए हम पाकिस्तान से, अच्छी बात है। ये वन साइडेड गया, ये थोड़ा सा एक वो रहा, बट ठीक है कोई बात नहीं, कुछ मैचेस ऐसे वन साइडेड भी जाते हैं, कुछ क्लोज जाते हैं, तो ही गेम का मज़ा बना रहता है। बट बात आती है अब अगला मैच हमारा किससे है, जी हाँ, तो अगला मैच हमारा होगा अफगानिस्तान। अफगानिस्तान गेम में मुझे नहीं पता, वैसे इतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है, बट कभी भी कुछ भी कर सकते हैं अफगानिस्तान के। तो अब रेटिंग्स पे ध्यान दें हम, तो बांग्लादेश टॉप पे है, क्या बात है, दूसरे पे ऑस्ट्रेलिया, तीसरे पे वेस्ट इंडीज़, चौथे पे न्यूजीलैंड, हम आई थिंक पाँच पे थे, छःवें पे आ गए हैं, बट हमने सिर्फ चार मैचेस खेले, आई थिंक सबसे कम मैचेस हमने खेले हैं, और तीन मैच जीते हैं, और नेट रन रेट हमारी बहुत ज़्यादा बढ़िया हो चुकी है अब इस मैच को जीतने के बाद, तो वो तो और ज़्यादा बढ़िया बात होगी। अब चेक करते हैं रन्स, तो जो रूट अब टॉप पे आ चुके हैं 522 रन्स के साथ, उसके नीचे है हाशिम आमला 468 रन्स, फिर डेविड वार्नर 428, जोस बटलर 420 और तमीम इकबाल जो कि हैं फिफ्थ नंबर पे 377 के साथ। अगर हम अपने किस बैट्समैन को देखें, बहुत मुश्किल है, सिर्फ तीन चार मैचों में किसी का आना, वैसे कोई कोहली है वो भी बहुत नीचे 162, चार मैचेस खेले हमने तो दो मैचेस का फ़र्क है, कुछ पांच मैचों वाले प्लेयर भी हैं यहाँ पे, तो बैटिंग अभी भी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, मोस्टली दो तीन मैचों का फ़र्क है सबके साथ। बॉलिंग का देखें, सबसे ऊपर मुस्तफिजुर रहमान आ चुके हैं 15 विकेट्स के साथ, दूसरे पे रबाडा है 13 के साथ, मैट हनरी है तीसरे पे, और प्रदीप है चौथे पे, वैसे दोनों ने 12-12 ली है, डेल स्टेन है उसके नीचे पांचवें पे 11 विकेटों के साथ, और हमारे बुमराह भी ज़्यादा नीचे नहीं है, 8 विकेटें उन्होंने भी ली है। अच्छा, बॉलिंग की एक मैं बात करने वाला था, शाहीन अफरीदी की मुझे बॉलिंग आज बहुत अच्छी लगी, एक बार उनकी मैं बॉलिंग चेक करना चाह रहा हूँ, उन्होंने विकेट्स वगैरह क्या ली थी,
बट उनकी बॉलिंग खेलना वाकई मुश्किल थी। 3 ओवर 11 रन 1 विकेट, और मोहम्मद आमिर की भी, ये दोनों आई थिंक एंड में बैटिंग कर रहे थे, उस वजह से ना इनका थोड़ा जो स्टैमिना था वो काफ़ी कम था, तो बॉल इतनी तेज़ नहीं आ रही थी, बट स्विंग इन दोनों को बहुत मिल रही थी, तो खेलना थोड़े से मुश्किल थे। दूसरी चीज़ इस मैच में जो मुझे समझ आई, जो मैं कहना भूल गया था, वो था कॉन्फिडेंस मीटर। मैं अभी तक कॉन्फिडेंस मीटर पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा था, ये फर्स्ट टाइम था जब मैंने ध्यान दिया। शिखर धवन की बात करूँगा, इनका जब कॉन्फिडेंस मीटर बना, इवन रोहित का, हमारे शुरू में चौके नहीं लगे थे, बट एक बार जब वो कॉन्फिडेंस मीटर ग्रीन में आया, बैट पे इतनी अच्छी बॉल आ रही थी, और इवन जो शॉट की टाइमिंग थी, शॉट की पावर थी, उसमें बहुत फ़र्क था। शिखर धवन की मैं ये बात कर रहा हूँ कि एक बार उनका जब कॉन्फिडेंस मीटर नीचे गया, उस मतलब ज़रूरी नहीं है कि एक बार आप ग्रीन पे आ गए थे तो आप ग्रीन पे ही रहोगे, 2-3 बार वो बीट हुए तो वो वापस नीचे चला गया था कॉन्फिडेंस मीटर, हमें दोबारा कॉन्फिडेंस बनाना पड़ा, तो ये एक अच्छी बात थी। चलिए यार, यही था इसमें। अगला मैच होगा हमारा अफगानिस्तान के साथ, हम हैं 6th नंबर पे, अफगानिस्तान है 10th पे, बट कोई मैच, अभी तक कोई भी मैच अफगानिस्तान ने नहीं जीता है, 5 में से 5 हारे हैं, हमने 4 में से 3 जीते हैं, 1 हारे हैं, तो अगर हम ये मैच जीत जाएंगे वैसे, बट तब तक इनके और मैचेस हो जाएंगे, क्योंकि ये दिखा ऐसे रहे हैं कि बाकी मैचेस बाकियों के करा दे रहे हैं। चलिए जो भी था, अगर आपको यार ये वीडियो अच्छा लगा है तो कर दीजिएगा लाइक, और कोई भी बात हो तो कर सकते हैं कमेंट, और शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को, और अगर अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी मैचेस भी आ रहे हैं, करियर मोड भी हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है यहाँ पे। चलिए, थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।